अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है कासिम खान। आप देख रहे हैं टेक्निकल चैलेट और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप मार्केट से किस तरह एक बेस्ट लो बजट गेमिंग पीसी बाय कर सकते हैं। इस वीडियो में पूरी डिटेल आपको दूंगा कि आप मार्केट से किस तरह कम प्राइस रेंज में अच्छा कंपोनेंट बाय कर सकते हैं। अगर आपको भी चाहिए एक बजट गेमिंग पीसी तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। इसमें पूरी डिटेल गाइड आपको दूंगा कि आप मार्केट से किस तरह बेस्ट कंपोनेंट बाय कर सकते हैं कम प्राइस रेंज में। इसके अलावा आज की हमारी इस वीडियो में आप लोगों के लिए है एक स्पेशल सरप्राइज गिव अवे, जो कि है ये GTX 960 लिमिटेड एडिशन का ग्राफिक्स कार्ड। इसका हम कर रहे हैं गिव अवे के बारे में आपको वीडियो के एंड में पूरी डिटेल बताऊंगा। तो आइए सीधा चलते हैं मार्केट और आपको दिखाते हैं कि मार्केट में हमने कैसे एक बेस्ट लो बजट गेमिंग पीसी बाय किया। दोस्तों सबसे पहले हम पहुंचे नाज प्लाजा कंप्यूटर मार्केट। हमने पूरे मार्केट का विजिट किया, शॉपकीपर से प्राइस ली। कुछ शॉपकीपर्स के प्राइस ज़्यादा थे, कुछ हमें बिल्ड देने के लिए रेडी थे लेकिन हमारे साथ वीडियो शूट करने के लिए रेडी नहीं थे। पूरे मार्केट का विजिट करने के बाद फाइनली हम गए एक्सट्रीम हार्डवेयर पे। वहाँ हमने उनसे बात की, उन्होंने कहा कि हम आपको बिल्ड रेडी करके दे देंगे। उनकी शॉप पे काफ़ी रश लगा हुआ था। उन्होंने कहा फर्स्ट फ्लोर पे हमारा ऑफिस है, आप हमारे ऑफिस चले जाए, वहाँ आपका बिल्ड ईजिली रेडी हो जाएगा। तो आइए सीधा लेकर चलते हैं आपको उनके ऑफिस और आपको दिखाते हैं कि हमने कैसे एक बजट बिल्ड रेडी किया। तो हसनैन भाई आपसे बात हुई थी गेमिंग पीसी बिल्ड के हवाले से। नीचे हम आए रेहान के पास, तो उन्होंने हमें कहा कि आप ऊपर ऑफिस में जाए, वहाँ आपका बिल्ड ईजिली तैयार हो जाएगा। तो मुझे बिल्ड चाहिए, मेरी बजट है तकरीबन 25,000 to 30,000 और इसमें मुझे मैक्सिमम परफॉर्मेंस चाहिए। कासिम भाई बन जाएगी, उसका कोई मसला नहीं है, लेकिन देखें अब दो चीज़ें डिपेंड करती हैं कि आप या तो जिस तरह ये आजकल तकरीबन हर कोई दे रहा है आई सीरीज़ की बिल्ड हैं जिनमें मतलब प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशो अच्छा नहीं है, ग्राफिक कार्ड अनमैच लगाया हुआ है। एक वो बिल्ड भी बना सकते हैं हम, और एक हमारी स्पेशल बिल्ड होती है कि जो Xeon बेस्ड बिल्ड होती है, उसके अंदर 4 रैम स्लॉट्स का मदरबोर्ड होता है, 1600 मेगाहर्ट्ज़ की रैम्स होती हैं और RX 570 का कार्ड होता है ASUS Strix का। ये इस बिल्ड का फ़ायदा ये कि आपके अभी तक के जितने भी नए गेम्स हैं ना, आप उस पर रन करेंगे अल्ट्रा पे 60 FPS, और जो RDR2 है नया गेम, उस पर आपके ऑलमोस्ट हाई पे 50 to 55 FPS आ जाता है। तो एक अच्छा गेमर जिसकी रेंज 25 से 28 होती है, बिल्ड हम लोग देते ही उन्हें हैं कि कम बजट में अच्छी गेमिंग हो सके। देखो मुझे आई सीरीज़ इस चीज़ से कोई मतलब नहीं है, मुझे चाहिए परफॉर्मेंस, क्योंकि मुझे गेमें खेलनी है। गेमों का जो क्रेज़ चला हुआ है आजकल, तो मुझे अल्ट्रा में गेमिंग खेलनी है। मिनिमम HD पे तो चले सारी गेमें 1080 पे, और बजट मेरा इतना ही है। तो मुझे प्राइस टू परफॉर्मेंस चाहिए। कोई मसले की बात नहीं है, आप टेंशन नहीं लें। 25 से 27 हम आपका बजट $27,000 लिख देते हैं। उसके अंदर आपको ऐसी बिल्ड बना के देंगे, आपको गेम टेस्ट करवा के देंगे। इंशाल्लाह सारे गेम अल्ट्रा पे अच्छी ग्राफिक्स में 60 FPS पे चलेंगे। कोई मसले की बात नहीं है, बस आप मुझे 5 मिनट्स दें, हम अपने रिटेल आउटलेट से सारा सामान मंगवाते हैं और आपको 5 मिनट्स में रेडी कर देते हैं। ठीक है, आप कंपोनेंट्स मंगाए, तब तक हम वेट करते हैं। कासिम भाई आपका सामान आ गया है, तो आएँ चलते हैं, मैं आपको बता देता हूँ कि हम कौन कौन से पार्ट्स यूज़ कर रहे हैं। तो हम लोग मदरबोर्ड के लिए इंटेल का मदरबोर्ड यूज़ कर रहे हैं। ये Q67 का मदरबोर्ड है। इसमें जो मेन फीचर जो जिस वजह से हम लोग यूज़ करते हैं कि ये होता है, इसमें USB 3.0 होती है, SATA 6 की पोर्ट होती है, और इंटेल है। और Xeon के लिए मोस्टली हम लोग इंटेल का बोर्ड यूज़ करते हैं क्योंकि स्टेबिलिटी बहुत अच्छी आती है। जो हम लोग प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं वो प्रोसेसर है E3 1245 सैंडी ब्रिज का प्रोसेसर है। 3.3 GHz होता है और अप टू 3.7 GHz होता है, और 8 MB कैशे होता है। तो आजकल के गेम्स के लिए बहुत मोर देन इनफ होता है। रैम्स हम लोग 2 GB की रैम्स यूज़ कर रहे हैं, जिसको हम डुअल चैनल पे यूज़ करेंगे। 2 GB की 4 रैम्स होंगी 1333 मेगाहर्ट्ज़ में। बाकी SSD हम लोग 120 GB ट्रांसकेंड की यूज़ कर रहे हैं, और हार्ड ड्राइव हम लोग 500 GB WD की यूज़ कर रहे हैं। जो ग्राफिक कार्ड का है, ग्राफिक कार्ड ये कि आपके लिए ख़ास तौर पे आपके लिए हम लोग स्पेशल मॉडल यूज़ कर रहे हैं ASUS का। ASUS Strix आता है RX 570। इसमें फ़ायदा ये है कि इसके टेम्परेचर बहुत अच्छे होते हैं, और इसके ऊपर एक RGB लाइट होती है कि ताकि एक अच्छी फील बिल्ड में एक एलिगेंट फील आ जाए कि साफ़ सुथरी बिल्ड है, और RGB लाइट्स भी हैं। अच्छा हसनैन भाई, मुझे इन सब के इंडिविजुअल प्राइस बताए, बोर्ड के, रैम के, और हार्ड डिस्क हो गई, SSD जो हो गई, और जो सबसे मेन कंपोनेंट है GPU। तो आप ये वेंडर क्यों यूज़ कर रहे हो, इसके बारे में भी बताना।
और मुझे इनकी प्राइसिंग के बारे में बताना, और अगर कोई अपग्रेड करना चाह रहा हो, मतलब इसमें थोड़ी बहुत चेंजिंग करना चाह रहा हो, कुछ बजट उनका ज़्यादा हो या कुछ बजट कम हो, तो वो क्या कर सकते हैं इस बिल्ड में, तो इसके बारे में ज़रा बताएं। देखिए सर, जो हम लोग मदरबोर्ड यूज़ कर रहे हैं वो 3000 का है, जो प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं E3 1245 वो 4000 का है। रैम्स 2 GB की 4 रैम्स 2 GB की एक रैम 500 रुपये की होती है, तो ये आपके 2000 रुपये ऐड करके 9000 हो गए। जो SSD हम लोग यूज़ कर रहे हैं वो 6 GB पर सेकेंड की SSD है, 2000 रुपये की यूज़ में होती है, तो हम ये यूज़ कर रहे हैं, ये 11000 हो गए। फिर 1500 की हार्ड ड्राइव है, 12500, फिर 2000 रुपये की रैम और आपका अपना PSU और केसिंग, तो ये हो गए आपके 14,500। अच्छा, मुझे ये बताया PSU कौन से ब्रांड की यूज़ करेंगे, और व्यूअर्स को भी हमारे बताना कि कौन सी ब्रांड की यूज़ करें, और मिनिमम इसकी क्या रिक्वायरमेंट है। जो हम कार्ड यूज़ कर रहे हैं इसके लिए कौन सी आप रिकमेंड करोगे? सर, जो कार्ड हम लोग यूज़ कर रहे हैं ASUS, वो बेसिकली हमारा यूज़ करने का मकसद ये था कि आजकल मार्केट में माइनिंग के ग्राफिक कार्ड्स बहुत ज़्यादा हैं, तो ASUS एक ऐसा वेंडर है कि ये आप कहीं से भी लेंगे आपको एक तो कंडीशन बहुत अच्छी मिलेगी, क्योंकि ये न्यू में काफ़ी महंगा होता है, तो इसकी वजह से जो माइनिंग वाले लोग होते हैं वो इनको माइनिंग में यूज़ नहीं करते हैं। तो जो हम इससे यूज़ कर रहे हैं कि हमारे हिसाब से जो इसके टेम्परेचर हैं और जो कंडीशन वाइज है 10 आउट ऑफ 10, तो ये माइनिंग में इस्तेमाल नहीं हुआ हुआ। तो ये है कि बाकी देखें, इस कार्ड को चलाने के लिए ना हमें एक मिनिमम, ये कार्ड चल तो 350 वाट की सप्लाई पे भी जाता है, लेकिन हमें एक अच्छी इसको चलाने के लिए 450 से 500 वाट की सप्लाई चाहिए होगी जो 80+ है, जो इसको लॉन्ग रन के लिए अच्छा चला सके। बाकी केसिंग जो हमने यूज़ करी है, केसिंग अच्छी केसिंग होगी, जिसमें बैक पे 120 mm का फ़ैन होगा, फ्रंट पे 120 mm का फ़ैन होगा, एक अच्छी केसिंग होगी जिसका एयर फ्लो भी अच्छा होगा, और तकरीबन कार्ड की SSD की हार्ड ड्राइव रखने की एक अच्छी जगह होगी। अच्छा हसनैन भाई, मुझे ये बताया, मैंने भी मार्केट विज़िट किया है, लेकिन मुझे इस बजट में आपने जो बजट बताया है इससे ज़्यादा का बजट मिल रहा था। जो आप कंपोनेंट मुझे जिस बजट में दे रहे हो, ज़्यादातर शॉप्स मैंने विज़िट की है तो वहाँ पे इसके प्राइस मुझे ज़्यादा बता रहे थे। तो यहाँ आपके पास प्राइस कम होने की वजह क्या है? यहाँ पे कोई रिपेयरिंग का चक्कर तो नहीं है, या आपके पास लोकल बाइंग माल तो नहीं है? नहीं सर, असल में जो हमारा मेन बेनिफिट ये है कि हम लोग एक तो बहुत पुराने हैं इस बिज़नेस में, और हमारा जो मेन गोल होता है हर एक शॉप का, एक बिज़नेस का एक गोल होता है कि यार आपको फ्यूचर में करना क्या है, आपकी मतलब गोल क्या है। तो हमारा गोल यार, हम लोग शुरू से एक ही चीज़ मार्केट करते हैं कि हमने इस पाकिस्तान में सस्ते से सस्ता हार्डवेयर, अच्छी क्वालिटी का सस्ता हार्डवेयर हमें सेल करना है। हमारा जो मेन फोकस है वो सेल पे फोकस होता है। हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा सेल करें, मिनिमल मार्जिन हो, लेकिन मेन जो चीज़ है कि हमारा जो मेन फोकस है सस्ता और अच्छी क्वालिटी। तो मेन जो चीज़ आपको ये सारे कंपोनेंट्स बताना और ASUS का ग्राफिक कार्ड यूज़ करना, हर चीज़ की आपको हेल्थ चेक कराने का, मैंने आपको बोला है कि मैं आपको हेल्थ चेक कराऊंगा, गेम्स चेक कराऊंगा। वो मेन चीज़ ये है कि हमारी कोशिश ये है कि कस्टमर सेटिस्फाइड होके जाएं और हमारे पास बार बार आएँ। अच्छा हसनैन भाई, मुझे ये बताएं, आपने ASUS का जो ग्राफिक्स कार्ड यूज़ किया है, उसके अलावा अगर हम कोई दूसरा MSI या दूसरा कोई वेंडर हो, इसके और इसके प्राइसिंग में कोई डिफरेंस है? और इसके प्राइस भी मुझे बता दें इंडिविजुअली, और दूसरा भी बता दें कि इनके प्राइसिंग में डिफरेंस होती है या क्या सीन है, तो इसके बारे में ज़रा समझें। सर, असल में देखें, ASUS कोई ख़ास कंपनी नहीं है अच्छी कंपनी है, लेकिन हम लोग फोकस इस वजह से ASUS पे कर रहे हैं कि ओरिजिनली आजकल जो कार्ड्स मार्केट में है ना, वो सारे माइनिंग वाले कार्ड्स हैं। तो ASUS का ये कि आप कोई भी ग्राफिक कार्ड लें मार्केट से, किसी और से लें, हमसे लें, बस टेम्परेचर और कंडीशन चेक करके लें। अक्सर ये होता है कि मार्केट में लोग बोलते हैं कि यार टाइम नहीं है, आप ले जाएं, वारंटी स्टिकर है। इस तरह तो हम लोग भी हर चीज़ की 1 मंथ डेड वारंटी देना है, लेकिन हम चेक करवा के इससे देते हैं कि यार कस्टमर को बार बार आना ना पड़े। तो आप कोई सा भी कार्ड लें मार्केट से, कोई भी हार्डवेयर, कोई भी कंपोनेंट्स हैं, चेक करके टेम्परेचर, जो चीज़ें चेक करने वाली हैं वो चेक करके दें, ताकि बाद में आपके लिए परेशानी ना हो। अच्छा हसनैन भाई, सारी बातें तो हो गई, अब मुझे फ़ाइनल इन चीज़ों के प्राइस बताओ जो रीज़नेबल हो, ताकि मैं आइंदा भी आऊँ और दूसरे अपने फ्रेंड्स को भी आपके पास लेकर आऊँ। मुझे वो प्राइस दो ताकि मैं दोबारा भी आपके पास आ सकूँ, बिल्कुल रीज़नेबल, और इसके फ़ाइनल प्राइस मुझे बता दो कि क्या बन रही। कासिम भाई देखें, मैंने आपको बताया जिस तरह के मदरबोर्ड 3000 का है, प्रोसेसर 4000 का है, रैम्स 2000 की हैं, मतलब हमारी टोटल पीसी की विदाउट कार्ड कैलकुलेशन जो बन रही है वो 14,500 बन रही है। जो ग्राफिक कार्ड है वो 13,500 का है, तो ये अराउंड देखें 28,000 तक जा रहा है। लेकिन बस इसमें अच्छी बात यह है कि आप, ये मेरी आपको गारंटी है कि आप मार्केट में जाएँ,
आप कोटेशन दें, अगर आपको इस चीज़ की इससे कम की कोटेशन मिल जाए तो आप मुझे आके बोलें कि यार हसनैन भाई आप महंगा दे रहे हैं, लेकिन अगर ना मिले तो फिर आके मुझसे ही लें। अच्छा, इसमें ये SSD इंक्लूड है 128 GB की? जी, इसके अंदर SSD भी इंक्लूड है, इसके अंदर 500 वाट 80+ की PSU इंक्लूड है, जो मेन इस बिल्ड का कंपोनेंट है, जो सारी चीज़ें रन करेगा, और एक अच्छी केसिंग भी इंक्लूड है। तो आप इस चीज़ से बेफिक्र हो जाएं कि आपको गलत चीज़ मिल रही है, बस आप इस चीज़ पे फोकस करें। आप आज रात को घर पे जाके गेम कौन सा खेलें। तो इस प्राइस में क्या थोड़ी सी और मोहब्बत हो सकती है? नहीं सर, हमारा एक बहुत अच्छा रूल है कि हम लोग मार्केट में सबसे कम प्राइस देते हैं, लेकिन हम लोग सिंगल प्राइस देते हैं और इस पर कोई डिस्काउंट नहीं। लेकिन ये डायलॉग तो हर जगह सुनने को मिलता है। सर आप मार्केट में जाएं, आप चेक करें। और ये डायलॉग तो पुराना हो गया। नहीं सर, आप हर जब मार्केट में जाएं, सुकून से चेक करें। आपको अगर सस्ते मिलें तो आप मुझे बोलें कि यार हसनैन भाई आप महंगा दे रहे हैं। तो चले हसनैन भाई, आप इसको जल्दी से रेडी करें, और मुझे गेम भी चेक करवाने आपने जैसा कहा, और बाकी सारी चीज़ों की हेल्थ वगैरह भी आपने मुझे चेक करानी। नहीं सर, टेंशन नहीं लें, बस 15 मिनट के अंदर आपका सब कुछ रेडी हो जाएगा। 15 मिनट्स दें, सब कुछ रेडी हो जाएगा। चले दोस्तों, आप लोगों को बताता चलूँ, यहाँ पे मैंने गीगाबाइट का बोर्ड यूज़ किया है। पर्सनली मुझे गीगाबाइट के बोर्ड पसंद आते हैं, तो मैंने इंटेल की जगह ये गीगाबाइट का बोर्ड यूज़ किया है। सो फाइनली हमारा पीसी रेडी हो चुका है, कुछ प्रोग्राम इंस्टॉल हो रहे हैं। जल्दी से आप लोगों के लिए गेम टेस्ट भी लेकर आते हैं कि ये पीसी जो हमने बिल्ड किया है किस तरह की परफॉर्मेंस आपको प्रोवाइड करेगा। Up and at 'em. सो फाइनली दोस्तों, हम बात करते हैं गिव अवे के बारे में, जो कि है ये GTX 960 2GB लिमिटेड एडिशन का ग्राफिक्स कार्ड। इसका हम कर रहे हैं गिव अवे में आप कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं मैं आपको बताता चलूं। सबसे पहले आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, और साथ ही जो बेल आइकन का निशान है उसको प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल करना है, ताकि जैसे ही मैं गिव अवे अनाउंस करूँ उस वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को आ सके। इसके अलावा आप लोगों ने वीडियो को लाइक करना है और नीचे कमेंट्स में जाके एक कमेंट्स करना है। जैसे ही मेरे चैनल पे 5000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएंगे, इस कार्ड का मैं गिव अवे अनाउंस कर दूंगा। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप लोगों को बजट रेंज में ग्राफिक्स कार्ड चाहिए, अंडर 20,000, अंडर 15,000 या अंडर 10,000, तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे कुछ बजट ग्राफिक्स कार्ड का मैंने टेस्ट किया है। जितने भी 2020 के लेटेस्ट गेम हैं उन सबको उस पर टेस्ट किया है, तो डिस्क्रिप्शन में जाके वो वीडियोज़ भी आप चेक करें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिए।